हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास फोर्ड टॉरस आई हुई है। प्रॉब्लम इसमें है कि स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट नहीं होती है। तो इसको डायग्नोस करते हैं, देखते हैं। स्कैनर हमने लगाया हुआ है, VCI कनेक्टर कनेक्टेड है। फोर्ड पे जाएंगे, फिर डायग्नोस हो रहा है। ऑटोमेटिक स्कैन करेंगे। VIN नंबर 86 नंबर रीड कर रहा है। थोड़ा सा वेट होगा। रीड हो गया, मॉडल नंबर वगैरह सब आ चुके हैं। अभी इसको स्कैन करेंगे, फॉल्ट क्या है। डायग्नोसिस करेंगे। कंट्रोल यूडी PCM, रीड ट्रबल कोड, की ऑन, इंजन ऑफ। ओके, थोड़ा सा वेट लेगा। लाइट देखिए ब्लिंक करने लगे हैं। फॉल्ट कोड आ रहा है फ्यूल लेवल सेंसर एंड फ्यूल पंप ए सर्किट ओपन। तो चलिए हम इसको फाउंड आउट करते हैं, प्रॉब्लम क्या है। दो कोड हैं, ठीक है। इधर बाहर फ्यूज़ बॉक्स में 30 एम्पियर का इसका फ्यूल पंप का फ्यूज़ आता है। आप इसे चेक करें। हमने चेक किया, ये ओके था। फिर नेक्स्ट हमारा ये होता है कि इसका फ्यूल मॉड्यूल होता है, फ्यूल पंप ड्राइव मॉड्यूल होता है। ये आपके सीट के पीछे होता है, रियर सीट होता है उसके पीछे होता है। तो उसमें हमने वोल्टेज चेक किया चाबी ऑन करके, तो 12 वोल्ट आ रहा, देख सकते हैं मीटर पे। तो अब फिर हमने इसको लगाकर जब फ्यूल पंप के फिश को कपलर को चेक किया इसमें, तो इसमें 12 वोल्ट नहीं आ रहे हैं, 0 है। तो फ्यूल पंप में करंट नहीं आ रहा। तो हम इसका जो की ऑन है, तो ये इसका फ्यूल पंप ड्राइव मॉड्यूल है, ये पुराना है और हमने नया लेके आया है। देखें, फोर्ड का ओरिजिनल न्यू है। तो फ्यूल पंप ड्राइव मॉड्यूल इसको चेंज करेंगे। ये यहाँ लोकेटेड होता है, हमने फिट कर दिया। अभी कम्युनिकेट कर रहा है। ये कोड जो है, अभी इसको हम इरेज करेंगे और फिर गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करते हैं। थोड़ा सा टाइम लेता है इरेज होने में फोर्ड की गाड़ियों में। तो नेक्स्ट हम इसको स्टार्ट करके चेक करेंगे गाड़ी को। अभी कोड है प्रॉपर, वो न्यू मॉड्यूल है, उसको लीन करना पड़ेगा। तो अभी हमने गाड़ी को स्टार्ट किया, देख सकते हैं। की ऑन ऑफ करेंगे एक दो बार, स्टार्ट करेंगे। देखिए गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। RPM देख सकते हैं, RPM ऊपर है, 1 के ऊपर है। आप देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।